हेलो जी, वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं बनाने वाली हूँ तंदूरी चिकन ग्रेवी मेरे स्टाइल में। मैंने ले लिया है चिकन में ऐड किया है क्रश जिंजर गार्लिक, शान का तंदूरी मसाला, चिकन मसाला, दही, विनेगर, कॉर्नफ्लावर, नमक और थोड़ा सा फूड कलर डाल के उसको मैरिनेट करने रख देंगे। फिर प्यूरी बनाने के लिए मैंने लिया है जिंजर गार्लिक, रेड चिली, ग्रीन चिली। ब्रिस्ता मैंने रेडीमेड यूज़ किया है, आप घर का भी ले सकते हो। उसके बाद मैंने लिया है टमाटर, थोड़े से काजू और ज़ीरा और काली मिर्च डालेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के इसका अच्छा सा एक पेस्ट बना लेंगे। हमारा थिक पेस्ट यहाँ पे रेडी हो चुका है। मैंने कढ़ाई में ले लिया है ऑयल। ऑयल डालने के बाद मैंने खड़े मसाले डाल दिए, फिर उसमें पाउडर मसाले डाल देंगे। थोड़ी सी दही डाल के हल्का सा कुक करने के बाद इसमें हमने ये प्यूरी ऐड कर दिए। फिर मैंने उसको मीडियम फ्लेम पे कुक होने रख दिया 20 मिनट्स के लिए। दूसरी तरफ पैन में हमने ले लिया है ऑयल में डाल दिए चिकन, और चिकन होने के बाद हमने इसमें थोड़ा सा स्मोक दे दिया है चिकन को। ग्रेवी में मैंने ऐड किया है बहुत सारी फ्रेश क्रीम, धनिया, कस्तूरी मेथी, और उसके बाद हम चिकन ऐड कर देंगे। ग्रेवी देख रहे हो कितनी थिक बनी है गाइस, बहुत टेस्टी बनी।